लास्ट पार्ट में हमने देखा कि जोई और बेन मिलकर उस आदमी को ढूंढने वाले हैं जिसने ये गेम डिजाइन किया था। अगर अभी तक आपने इसका फर्स्ट पार्ट नहीं देखा तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगी। मूवी की शुरुआत में हम जोई को एक डॉक्टर के पास देखते हैं। यहाँ हमें पता चलता है कि जोई को अभी भी पुराने गेम के बारे में सपने आते रहते हैं क्योंकि अभी तक वो उस सदमे से बाहर नहीं निकल पाई है। यहाँ जोई अमेंडा के बारे में भी बात करती है। वो कहती है कि अमेंडा अपनी बच्ची से बहुत प्यार करती थी और उसके साथ खुश रहना चाहती थी, लेकिन इस गेम ने उसे मार दिया। उसके बाद जोई बेन से बात करती है क्योंकि इस गेम के मास्टर को ढूंढने के लिए उसे कुछ क्लू मिले थे, इसलिए वो चाहती थी कि बेन उसकी मदद करे। तब बेन कहता है कि मैं जिंदा हूँ और अब मैं इस बात से खुश हूँ। पर जोई कहती है कि इस गेम की वजह से अभी भी बहुत सारे लोग मर रहे होंगे, तो हमें उनकी मदद करनी होगी। ये सुनकर बेन भी उसकी बात मान जाता है। जोई को एरोप्लेन से डर लगता था क्योंकि एक एरोप्लेन में ही उसकी माँ की डेथ हुई थी, इसलिए वो कार में ही न्यूयॉर्क जाते हैं। एक जगह आने के बाद जोई देखती है कि जिस जगह की उसे तलाश थी वो जगह एकदम बदल गई है। तभी वहाँ एक लड़का आता है, जोई के गले से उसकी माँ का कंपास लेकर भाग जाता है। वो कंपास जोई की माँ का था, इसलिए जोई भी उसके पीछे भागती है। पर ये चोर इन दोनों को एक ट्रेन में फंसा देता है। अब ये दोनों अगले स्टेशन रुकने का डिसाइड करते हैं। यहाँ पर 4 लोग और भी मौजूद थे, थियो, ब्रियाना, रेचल और नाथन। कुछ देर में जोई को कुछ आवाज सुनाई देती है। जब जोई बाहर देखती है तो उसे पता चलता है कि इनका डिब्बा ट्रेन से अलग हो गया है। तब इस डिब्बे की स्पीड और ज्यादा बढ़ने लगती है और डिब्बा जाकर एक स्टॉप से टकरा जाता है और यहाँ एक अनाउंसमेंट होने लगती है जिसमें कहा जा रहा था कि किसी को कुछ अलग नजर आए तो ट्रेन मास्टर को जल्दी से इन्फॉर्म करे। तब ये सभी समझ जाते हैं कि वो सभी एक गेम में वापस आ गए हैं। यहाँ हमें पता चलता है कि ये सभी वही लोग हैं जो कभी ना कभी इस गेम के चैंपियन रह चुके हैं। तभी पूरी ट्रेन में करंट आना शुरू हो जाता है और पूरे डिब्बे में इलेक्ट्रिसिटी बहने लगती है और सभी क्लू ढूंढने लगते हैं। तब इन्हें एक बैग मिलता है और इसके अंदर हैंडल था। इधर ब्रियाना को एक दरवाजा भी मिलता है। जब थियो और बेन इस हैंडल के जरिए इस दरवाजे को खोलते हैं तो उन्हें एक टोकन बॉक्स मिलता है। तब बेन सभी को एक एक पोस्टर दिखाता है जिसके अंदर से कुछ लेटर्स गायब थे। अब सभी पूरे डिब्बे में गायब लेटर्स को ढूंढने लगते हैं। इनके पास ये हैंडल्स लगे हुए थे जिनके अंदर करंट बह रहा था, इसलिए फिर से इस बैग को देखते हैं जिसके अंदर कुछ कपड़े मिलते हैं जिनकी मदद से ये इस हैंडल को खींचने लगते हैं और इनके अंदर में से टोकन निकलते हैं। तब ये सभी एक एक टोकन लेकर इस बॉक्स में डालने लगते हैं। टाइम बढ़ने की वजह से इस पूरी ट्रेन में करंट और ज्यादा बढ़ने लगा था और जब थियो एक टोकन लेने जाता है तो उसे करंट लग जाता है और वहीं पर करंट की वजह से उसकी मौत हो जाती है। उसके बाद ये सभी जल्दी जल्दी सारे टोकन ढूंढने लगते हैं और उस बॉक्स में सारे टोकन डालते ही ये दरवाजा खुल जाता है और ये सभी लोग इस दरवाजे के अंदर चले जाते हैं और उसके बाद ये लोग इस रूम में पहुंच जाते हैं। इस रूम में आने के बाद ये सभी देखते हैं कि ये रूम एकदम बैंक की तरह था और यहाँ पर एक लॉकर भी था। ये देखकर जल्दी से जोई यहाँ से बाहर निकलने की कोशिश करती है, पर तभी सिक्योरिटी सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है और सभी दरवाजे बंद हो जाते हैं। जब ब्रियाना आगे बढ़ती है तो लेजर लाइट एक्टिवेट हो जाती है जिसकी वजह से ब्रियाना को चोट भी आने लगती है। ब्रियाना ने एक बॉक्स पर पैर रख दिया था जिसकी वजह से लेजर एक्टिवेट हो गई थी। तब नाथन और रेचल मिलकर उसे बचा लेते हैं। अब धीरे धीरे दरवाजा भी बंद होने लगता है और ये सभी क्लू ढूंढने लगते हैं। उन्हें वहाँ पर एक लॉक भी मिलता है जिसके अंदर उन्हें कोड्स डालने थे। तब इन्हें कुछ लॉलीपॉप्स मिलते हैं जिनके अंदर चाबियां थी। साथ ही इन्हें कुछ लॉकर्स भी दिखाई देते हैं। तब जोई एक मैप देखकर ही लॉकर्स तक पहुंच जाती है और चाबियों से उन लॉकर्स को खोलने लगती है। तब वो नोटिस करते हैं कि हर लॉकर पर सोनिया लिखा हुआ है। तभी एक लॉकर खुल जाता है जिसके अंदर शार्प डायमंड थे। इनमें से एक डायमंड जोई के हाथ पर लग जाता है। तब ब्रियाना को कुछ खाली पेपर्स मिलते हैं। खाली पेपर्स देखकर बेन को समझ आता है कि जोई का खून इन पेपर्स पर लगाना होगा। जब जोई इन पेपर्स पे खून लगाती है तो उसे लॉकर का कोड मिल जाता है। कोड एंटर करने पर वहाँ की सारी घड़ियां घूमने लगती है और एक टाइम पर आकर रुक जाती है। तब नाथन को एक नोट मिलता है जिसके अंदर लिखा था कि घंटों के हिसाब से रास्ता तय करो और मिनटों के हिसाब से बढ़ते चलो। तब नाथन को समझ आता है कि घंटों के हिसाब से उसे जमीन पर बने हुए बॉक्सेस को डिसाइड करना है और मिनट्स के हिसाब से उसे आगे बढ़ना है। तब नाथन लॉलीपॉप लेकर बॉक्सेस के ऊपर चलने लगता है और एक एक लॉलीपॉप छोड़ते हुए आगे जाता है ताकि बाद में उन लॉलीपॉप के जरिए ये सभी वहां तक पहुंच पाए। एक बॉक्स पर पैर रखते ही एक लॉकर भी खुल जाता है जिसके अंदर कुछ घुमाने के लिए लगा हुआ था और नाथन को एक मैसेज मिलता है जिस पर लिखा था कि दुनिया पैसों के दम पर चलती है और इसे रुकने मत देना। तब सभी फिर से क्लू ढूंढने लगते हैं और वहाँ अनाउंसमेंट होती है कि 3 मिनट में सभी लेजर एक्टिवेट हो जाएगी। अब नाथन समझ चुका था कि इतनी जल्दी वो क्लू नहीं ढूंढ सकते। तब वो बिना सोचे समझे चलने लगता है और लेजर एक्टिवेट होने की वजह से वो एक टेबल से टकरा जाता है और बेहोश हो जाता है। तभी ब्रियाना को याद आता है कि उस नोट्स में कुछ घुमाने के लिए लिखा हुआ है, इसलिए ब्रियाना इस लॉकर में रखी हुई चीज को घुमाने लगती है और उसे एक मैप मिलता है। तब जो इस मैप को उस रूम वाले मैप पर लगाती है जिससे इन्हें रास्ता मिल जाता है। अब बेन नाथन को उठाकर उस रूम से बाहर निकल जाता है और बाद में जोई भी इस रूम से बाहर निकल जाती है। तब ये सभी एक और रूम में पहुंच जाते हैं जहाँ हर तरफ बस रेत ही रेत थी। तब इन्हें एक कैमरा मिलता है और जब ब्रियाना उस कैमरे से फोटो खींचती है तो फोटो पर लिखा था कि हॉल ग्लास बे पर अपना एंकर डालो और इन्हें ये भी पता चलता है कि लाइट हाउस के ऊपर एक टेलीस्कोप लगा हुआ है। उसके बाद इन्हें एक मेटल डिटेक्टर मिलता है जिसके जरिए ये सभी जमीन में कुछ ढूंढने लगते हैं। तब इन्हें एक जगह पर एक एंकर मिलता है
जिसे ये लोग बाहर निकालने की कोशिश करते हैं, पर तभी वहाँ की सारी रेत जमीन में धंसने लगती है और रेचल अचानक से जमीन में धंसने लगती है। पर जल्दी से नादन अपने ऊपर रस्सी बांधकर उस रेत की दलदल में कूद जाता है और ये सभी उन दोनों को बाहर खींचने की कोशिश करते हैं। रेचल तो बाहर आ जाती है, लेकिन रस्सी टूटने की वजह से नादन उसी में रह जाता है। उसके बाद इस एंकर को इस दरवाजे पर लगाते हैं और दरवाजा खुल जाता है। अंदर आने के बाद जोई को एक फ्रिज मिलता है। तब इन्हें पता चलता है कि इस फ्रिज के अंदर दरवाजा हो सकता है। ये सभी इस फ्रिज के प्लग को देखते हैं, पर इसके अंदर प्लग ही नहीं था। तब सभी प्लग ढूंढने लगते हैं। तब इन्हें इस घर के अंदर एक छोटा सा लाइट हाउस मिलता है। जैसे ही बेन स्विच ऑन करता है तो सारी जगह रेत में धंसने लगती है। तब जोई जल्दी से भागकर लाइट हाउस के ऊपर चली जाती है ताकि उसे वहाँ कुछ क्लू मिल सके। ऊपर जाने के बाद जब वो टेलीस्कोप से देखती है तो दीवार पर आई कांट सी यू लिखा हुआ था। तब बेन को एक स्टेचू याद आता है जिसकी आंखें नहीं थी। तब बेन जल्दी से उस स्टेचू के पास जाता है, पर वो स्टेचू रेत के अंदर दबने वाला था। तब बेन उसकी बंद आंख से एक प्लग निकाल लेता है, जिसकी मदद से वो फ्रिज खुल जाता है और इन्हें एक दरवाजा मिल जाता है। इधर जोई को भी एक दरवाजा मिल गया था। तब ये सभी कंफ्यूज हो जाते हैं कि आखिर कौन सा दरवाजा सही है। तब बेन और रेचल जोई की तरफ भागते हैं, पर लाइट हाउस के ऊपर चढ़ने से पहले ही बेन नीचे गिर जाता है। तब जोई और रेचल को उसे छोड़कर वहाँ से जाना पड़ता है। इधर बरीना फ्रिज वाले गेट के अंदर घुस जाती है। उसके बाद ये सभी एक रूम में पहुंचते हैं जहाँ इन्हें बरीना भी मिल जाती है। बरियाना के घाव से इन्हें पता चलता है कि यहाँ एसिड रेन होती है। तब इन्हें एक शॉप मिलती है जिसके अंदर ताला लगा हुआ था और इन्हें उसकी चाबी ढूंढनी थी। तभी बरियाना को बादल दिखाई देता है, इसलिए बरियाना सीढ़ियों से ऊपर चढ़ती है। ऊपर चढ़ने के बाद उसे एक चाबी मिल जाती है और उस चाबी से ताला खुल जाता है। पर ताला खोलते ही शॉप के अंदर एक और गेट था। तभी एसिड रेन होना शुरू हो जाती है, पर तभी शॉप का बैनर खुल जाता है और ये बच जाती है। एसिड की वजह से यहाँ की सारी चीजें पिघलने लगती है। जब एसिड रेन रुक जाती है तो इन्हें एक टीवी पर न्यूज सुनाई देती है जिसमें बताया जा रहा था कि बरसात का पानी बचाओ। तभी फोन बूथ पर एक कॉल आता है, पर फोन बूथ पर ताला लगा हुआ था। तब इन्हें समझ आता है कि इन्हें एक बोतल ढूंढनी होगी जिसके अंदर ये एसिड भरकर उस ताले को पिघला सके। और अब रेचल को एक बोतल मिलती है जिसे ये उस बारिश में रख देती है, जिसकी वजह से वो बोतल एसिड से भर जाती है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये बोतल एसिड से पिघली क्यों नहीं, तो दोस्तों आपको बता दूं कि वो बोतल पीएमपी बोतल है, जो कि एक अलग ही मटेरियल से बनी होती है, जिसकी वजह से वो एसिड से नहीं पिघलती। तभी इस बोतल को भरकर इस चेन को पिघला देते हैं, पर तभी कॉल आना बंद हो जाती है। यहाँ जोई एक पोस्टर देखती है जिस पर लिखा हुआ था कि जब मौसम खराब हो तब हमें कॉल करो। ये देखकर जोई क्लू ढूंढने लगती है, पर तभी बारिश होना शुरू हो जाती है। पर फोन बुथ पे रखे छाते की मदद से जोई बच जाती है। तब मौसम खराब था और तभी कॉल आने लगती है। जैसे ये दोनों कॉल उठाती है तो इस टैक्सी का दरवाजा खुल जाता है और जोई इसके अंदर चली जाती है। जब ये दोनों इसके अंदर आने लगती है तभी गेट बंद हो जाता है और एसिड रेन होना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से इन दोनों की मौत हो जाती है। इधर जोई एक रूम में आकर गिरती है। इस रूम में आने के बाद जोई को सोनिया के बचपन की चीजें मिलती है। तभी यहाँ अमेंडा आकर गिरती है। ये देखकर जोई हैरान थी क्योंकि अमेंडा पहले ही मर चुकी थी। तब अमेंडा जोई को बताती है कि सोनिया मेरी बेटी है और मेरी बेटी गेम मास्टर के पास है और ये गेम उन्होंने मुझसे बनवाया। जैसा कि हम पिछले पार्ट में देख चुके हैं कि अमेंडा काफी इंटेलिजेंट है और ये गेम भी उसी ने बनाया है। अब गेम मास्टर चाहता है कि अगला गेम जोई बनाए, वरना जिससे वो प्यार करती है उसे गेम मास्टर मार देगा। तब जोई कहती है कि बेन पहले ही मर चुका है। तब अमेंडा कहती है कि जो तुमने देखा नहीं वो हुआ ही नहीं। तभी वहाँ बेन दिखाई देता है, वो एक रूम में बंद था। तब जोई आगे का गेम बनाने के लिए उसे मना कर देती है। तभी बेन के रूम में पानी भरने लगता है। अचानक से जोई को एक गैस पाइप नजर आती है। वो पूरा रूम मेटल से बना हुआ था, इसलिए जोई पूरे रूम में आग लगा देती है ताकि वहाँ का सारा मेटल पिघल जाए और आग की वजह से बेन के रूम का ग्लास भी टूट जाता है और बेन बाहर आ जाता है। इसके बाद इन्हें पानी कहीं जाता हुआ नजर आता है। तब ये सभी वहाँ की वाल को तोड़कर बाहर आ जाते हैं और इस तरह वो इस गेम से बाहर निकल आते हैं। उसके बाद अमेंडा पुलिस को सभी प्रूफ दिखा देती है और पुलिस हर जगह पर गेम मास्टर को ढूंढने लगती है। इसके साथ ही एक पुलिस वाला जोई को उसकी माँ का कंपास उसे वापस कर देता है। मूवी के लास्ट सीन में हम जोई और बेन को एक प्लान में देखते हैं। तभी वहाँ जोई को उसकी डॉक्टर की तरह दिखने वाली एक औरत नजर आती है और वही पेन, डायरी और बैग नजर आता है जो उसकी डॉक्टर के पास था। तभी प्लान के ऑक्सीजन मास्क खुल जाते हैं और जोई को समझ आ जाता है कि वो फिर से एक गेम में आ गई है। इसी के साथ ये मूवी खत्म हो जाती है।